Today we will learn in further detail that what are the kinds of noun, and here are kinds of noun we can see on screen. There are common noun, proper noun, collective noun, abstract noun, countable noun and uncountable noun. These are five kinds of noun. These are main kinds of noun. We need to identify them. Noun is that kind of noun that describes things in general. General things mean things in common or a class of things. And what is proper noun? Proper noun describes specific things. Common noun और proper noun ये वो kinds हैं जो कि general things और specific things को describe करते हैं. Common noun describes things in general and proper noun describes things in specific. जैसे कि हम अगर आप common noun against proper noun को देखें तो boy अहमद. What is the difference here? तो boy और अहमद में आप फर्क देख सकते हैं. Boy एक general noun को describe करता है, not specific. Boy ही इनका कोई सा भी boy या कोई भी हो सकता है, but अहमद is a specific boy. City and Lahore. City can be any city. ये अगर हम Lahore कहते हैं तो हमें पता चलता है कि कौन सा city. तो Lahore is a specific kind of thing. It is called proper noun. Day describe a general name. It can be any day, but Sunday is a particular noun. It describes a It is called a proper noun. River Nile, अगर हम कहते हैं कि river mean एक दरिया, कोई दरिया तो है लेकिन कौन सा दरिया है, अगर हम Nile mention करते हैं तो now Nile is the proper noun because it is telling a specific name. Mountain and Mount Everest. Mountain is a general name but Mount Everest describe a specific noun, a specific thing. तो इसमें किस तरह से describe कर सकते हैं. Akbar was a great king. Akbar एक बड़ा बादशाह था. तो अकबर एंड किंग बोथ आर नाउन बट किंग इज़ कॉमन नाउन एंड अकबर इज़ प्रॉपर नाउन. मैरी इज़ अ गुड गर्ल. गर्ल नाउ वी आर एबल टू आइडेंटिफाई डैट गर्ल इज़ अ कॉमन नाउन वाइल मैरी इज़ अ प्रॉपर नाउन बिकॉज इट टेल्स अबाउट द गर्ल मैरी. लंडन इज़ अ बिग सिटी. लंडन इज़ अ स्पेसिफिक टाउन, स्पेसिफिक सिटी लंडन. इट इज़ अ प्रॉपर नाउन बट सिटी इज़ कॉमन नाउन. माउंट एवरेस्ट इज़ द हाइएस्ट माउंटेन ऑन अर्थ. Mountain and Mount Everest. Mount Everest is the name of a peak, highest peak. Mount Everest is proper noun and mountain is common noun. Venus is the most beautiful planet. Planet can be any planet. Planet is common noun while Venus is the name of a planet, a specific planet. It is called proper noun. In this way we can differentiate between common noun and proper noun. I hope कि अब आप इन दोनों noun को आसानी से identify कर सकते हैं. तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट काइंड ऑफ नाउन इज कलेक्टिव नाउन. व्हाट इज कलेक्टिव नाउन? कलेक्टिव नाउन क्या है? कलेक्टिव नाउन एक ऐसा नाउन है कि जब हम किसी कॉमन नाउन को एक ग्रुप की फॉर्म में देखते हैं और एक ग्रुप को ऑन अ होल और इस ग्रुप को एज अ होल डिस्क्राइब करते हैं, यानी कि एज वन एंटिटी, एक एंटिटी के तौर पर, देन हेयर वी नीड कलेक्टिव नाउन. तो यहाँ हमें कलेक्टिव नाउन को यूज़ करने की ज़रूरत होती है. वो कैसे, आइए देखें. जैसे कि हम कहते हैं जहाँ बहुत से लोग इकट्ठे हैं तो हम कहते हैं कि इट इज़ अ क्राउड. जब हम कुछ फ्लावर्स को इकट्ठे करते हैं तो हम कहते हैं कि इट इज़ अ बुके ऑफ फ्लावर्स. इसी तरह कीज़ का एक बंच, दिस इज़ कॉल्ड बंच ऑफ कीज़. आप जैसे स्टूडेंट हैं तो आप जब कुछ स्टूडेंट्स एक जगह पर इकट्ठे हैं और You are taken together as one whole, then it is called class. Class of students. Class is a collective noun used for students. Gang is a collective noun that is used for criminals. Team is the collective noun that is used for players. Band is a collective noun that is used for musicians. Cluster of stars. Cluster is a collective noun that is used for stars. यहाँ ये याद रखें कि एक कलेक्टिव नाउन को सिंगुलर कंसीडर किया जाता है. अ हर्ड ऑफ कैटल, अ क्राउड ऑफ पीपल, अ बैंड ऑफ म्यूजिशियंस, अ टीम ऑफ प्लेयर्स, एन आर्मी ऑफ सोल्जर्स, अ बुके ऑफ फ्लावर्स, अ पैक ऑफ वुल्व्स. नेक्स्ट काइंड ऑफ नाउन इज काउंटेबल नाउन. व्हाट इज काउंटेबल नाउन? काउंटेबल नाउन जैसे कि नेम ये शो करता है कि काउंटेबल नाउन डैट कैन बी काउंटेड, जिन्हें काउंट किया जा सकता है, जिन्हें हम गिन सकते हैं, जिन्हें हम शुमार कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं, वो नाउन दे आर कॉल्ड काउंटेबल नाउन. फॉर एग्जाम्पल एप्पल का, एप्पल को नंबर्स में काउंट किया जा सकता है. बनाना, बुक, मैन, फ्लावर, प्लेन, बर्ड, डोर, दीज थिंग्स आर कॉल्ड काउंटेबल नाउन्स. के वो चीज़ें, वो नाम जो कि काउंटेबल हैं, जो के काउंट किया जा सकते हैं, गिने जा सकते हैं. द अर वन इज अनकाउंटेबल नाउन.
अनकाउंटेबल नाउन आर दोज नाउन डेट कांट बी काउंटेड, जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते बल्कि किसी दूसरी फॉर्म में से मैयर कर सकते हैं। हम कह सकते हैं गिलास ऑफ मिल्क या फिर अ लीटर ऑफ मिल्क, वन ग्राम ऑफ फ्लोर, किलोग्राम ऑफ फ्लोर, ग्राम या किलोग्राम्स में किसी दूसरे यूनिट में इसकी मैयरमेंट हो सकती है, बट इट विल नॉट बी काउंट। राइस, एयर, जैम, हनी, दीज थिंग्स कैन नॉट बी काउंटेड बट दे कैन बी मैयर्ड इन सम अदर। Important thing to learn here is this, that uncountable noun have no plural form. Uncountable noun plural form नहीं रखते, इन्हें plural form में describe नहीं किया जाता, ये singular form में ही describe किए जा सकते हैं अपनी किसी quantity के साथ। लेकिन जैसे कि हम apple को कह सकते हैं apple, अगर one apple है तो one apple, two apples या three apples, but मिल्क को हम मिल्क्स नहीं कह सकते, फ्लोर को भी फ्लोर्स नहीं कहेंगे, सॉल्ट्स नहीं कहेंगे, दे आर नॉट डिस्क्राइब्ड इन प्लूरल फॉर्म। पर इस चीज़ को आप ज़रूर याद रखें। एंड सम नेम ऑफ सब्सटेंसेज, एक कॉपर, आयरन, टिन, वुड, दे आर ऑल्सो कॉल्ड अनकाउंटेबल नाउन, ये भी प्लूरल फॉर्म में यूज़ नहीं किया जाता। कुछ ऐसे सब्सटेंस या कुछ ऐसे नाउन है कि प्लूरल फॉर्म में वो अपना मीनिंग चेंज करते हैं प्लूरल फॉर्म में। जैसे वुड को अगर वुड्स कहा जाए तो इसका मीनिंग चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट काइंड ऑफ नाउन इज एब्स्ट्रैक्ट नाउन। वट इज एब्स्ट्रैक्ट नाउन? एन आइडिया, एन इक्वालिटी और एनी स्टेट। एब्स्ट्रैक्ट उन चीज़ों को कहा जाता है, वो नाम ऐसी चीज़ जो कि फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं रखती, उनका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं पाया जाता, जो कि मटीरियल नाउन नहीं। ये कोई क्वालिटी हो सकती है, ये कोई आइडिया हो सकता है। दीज थिंग्स, दीज नाउन, वो नाम एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहलाते हैं। किस तरह से, आइए इनकी कुछ डिटेल देखते हैं। जैसे कि ट्रुथ, ब्रेवरी, ऑनेस्टी, लव, सिंपथी, डेंजर, हैप्पीनेस, चाइल्डहुड, दीज थिंग्स, दीज आर नाउन्स, ये नाम हैं कुछ चीज़ों के, बट दे हैव नो फिजिकल एग्जिस्टेंस, दे आर, दीज आर नॉट एनी मटीरियल थिंग्स। हम इसको दिखा नहीं सकते, हम इसको टच नहीं कर सकते, इनका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन हैं जो कि एडजेक्टिव से बनते हैं, एडजेक्टिव से अलग किए जाते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अगर हम कहते हैं ब्रेव मैन, अ ब्रेव पर्सन, तो ब्रेव इज एन एडजेक्टिव, ये एक क्वालिटी को डिस्क्राइब करता है। हम यूं भी कह सकते हैं कि क्वालिटीज़ को हम इटसेल्फ भी देख सकते हैं। द क्वालिटी इटसेल्फ इज कॉल्ड एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो वर्ब्स जैसे कि ऑनेस्टी, ऑनेस्टी, लव इज़ अ नाउन बट इट इज़ एन एब्स्ट्रैक्ट नाउन, सिंपथी एब्स्ट्रैक्ट नाउन, डेंजर एब्स्ट्रैक्ट नाउन, हैप्पीनेस इट कैन बी ड्रॉन फ्रॉम हैप्पी, चाइल्डहुड फ्रॉम चाइल्ड, इट डिस्क्राइब्स अ स्टेट। जैसे कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन को आइडिया, क्वालिटी और स्टेट से हमने इसको डिस्क्राइब किया कि यू कैन से डैट मदरहुड, गुडनेस, काइंडनेस, हार्शनेस, ब्राइटनेस, डार्कनेस एंड ग्रोथ। ग्रोथ फ्रॉम द वर्ब ग्रो, किसी वर्ब से, ग्रो एक वर्ब है लेकिन हम ग्रोथ एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, जब उस ग्रोथ कहा जाएगा तो ग्रोथ इज एब्स्ट्रैक्ट नाउन ड्रॉन फ्रॉम द वर्ब ग्रो। एंड लिबर्टी, एब्स्ट्रैक्ट नाउन अनकाउंटेबल नाउन कंसीडर किए जाते हैं, इन्हें काउंट नहीं किया जाता, एंड दे आर यूज्ड इन सिंगुलर फॉर्म, और इन्हें भी सिंगुलर फॉर्म में यूज़ किया जाता है, दे हैव नो प्लूरल। आइए जानते हैं नाउन की कुछ और फॉर्म्स और कुछ और डिटेल। द नाउन जेंडर, द नाउन जेंडर मीन नाउन हैज़ डिफरेंट फॉर्म्स फॉर डिफरेंट जेंडर्स, डिफरेंट जेंडर्स के लिए डिफरेंट नाउन यूज़ किया जाएगा। वी नो डैट देर आर टू जेंडर्स ऑफ लिविंग थिंग्स, के लिविंग थिंग्स को हम दो जेंडर्स में देखते हैं, मस्कुलाइन जेंडर एंड फेमिनाइन जेंडर, एंड नाउन इज डिफरेंट फॉर बोथ दीज जेंडर्स। के मस में, जिसे उर्दू में हम मुजक्कर और मुअन्नस कहते हैं, इन मुजक्कर और मुअन्नस के लिए इंग्लिश में डिफरेंट नाउन यूज़ किया जाता है, और यह ज़रूरी है कि जिस जेंडर का हम जिक्र करें वही जेंडर की उसी फॉर्म को इस्तेमाल किया जाए। बॉय, किंग, हेरो, लाइन, कॉक, होस्ट, प्रिंसेस, एंड देन देयर इज फेमिनाइन जेंडर। फेमिनाइन जेंडर में आप देख सकते हैं वुमेन, गर्ल, क्वीन, हेरोइन, लाइनस, हैन, होस्टस, प्रिंसेस। दीज डिफरेंट नाउन्स आर इन फ्रंट ऑफ यू, आप स्क्रीन पे अपने सामने जो डिफरेंट नाउन्स को देख रहे हैं उसमें आप देख सकते हैं कि नाउन्स आर डिफरेंट फॉर मस्कुलाइन एंड फेमिनाइन जेंडर। कर सकते हैं कि कुछ नाउन्स ऐसे हैं जो कि अपना मस्कुलाइन और फेमिनाइन जेंडर अलग रखते हैं, मुख्तलिफ अल्फाज हैं, ये अपनी ओरिजिनल फॉर्म में है। जैसे कि मैन एंड वोमेन, एंड बॉय एंड गर्ल, के गर्ल एक डिफरेंट वर्ड है जो कि फेमिनाइन जेंडर को शो करता है, जबकि बॉय
मस्कुलाइन जेंडर को. इसी तरह किंग एंड क्वीन, दीज आर डिफरेंट वर्ड्स फॉर बोथ जेंडर्स, बट सम फेमिनाइन जेंडर आर फॉर्म फ्रॉम मस्कुलाइन जेंडर. कुछ मस्कुलाइन फॉर्म में कुछ अल्फाज का इजाफा करते हुए उसका फेमिनाइन जेंडर फॉर्म किया जाता है. कुछ नाउन ऐसे हैं जैसे कि हेरो, लाइन, कॉक. कॉक अपने ओरिजिनल फॉर्म में ये डिफरेंट वर्ड है, जबकि होस्ट एंड प्रिंसेस. अब होस्ट और प्रिंसेस में आप देख सकते हैं कि ई डबल एस के साथ फेमिनाइन जेंडर को फॉर्म किया जा सकता है. देन देयर आर सम कॉमन जेंडर्स. कॉमन जेंडर्स हम किसे कहेंगे? कॉमन जेंडर्स वो नाउन है जो कि यूज किया जा सकते हैं फॉर मेल और फीमेल बोथ, कि आइदर इट इज मेल और फीमेल, जैसे कि चाइल्ड, फ्रेंड, सर्वेंट, पर्सन, थीफ, एनिमी, पेरेंट और नेबर. दीज वर्ड्स आर कॉल्ड कॉमन जेंडर. ये ऐसे वर्ड हैं जो कि कॉमन जेंडर कहलाते हैं. इट मीन के दे कैन बी मेल और फीमेल, के आइदर इट इज मेल और फीमेल. वी कैन यूज दीज वर्ड्स, वी कैन यूज दीज नाउन्स. देन देर इज न्यूट्रल जेंडर. न्यूट्रल जेंडर थिंग्स विदाउट लाइफ. न्यूट्रल जेंडर हम उन चीज़ों को कहते हैं कि थिंग्स विदाउट लाइफ, बिकॉज जेंडर इज ओनली इन लिविंग थिंग्स, के जेंडर तो लिविंग थिंग्स में ही है. तो नॉन लिविंग थिंग्स जो कि विदाउट लाइफ हैं, दे आर कॉल्ड न्यूट्रल जेंडर. न्यूट्रल जेंडर मीन के जिसका कोई जेंडर नहीं है. जैसे कि सम एग्जाम्पल, बुक्स, कंप्यूटर, टेबल, माउंटेन, सन, टीवी, कप, ट्री. दीज वर्ड्स नॉन लिविंग थिंग्स आर कॉल्ड न्यूट्रल जेंडर. बट वन थिंग टू कीप रिमेंबर, सम टाइम सम ह्यूमन क्वालिटीज आर एट्रीब्यूटेड टू दीज नॉन लिविंग थिंग्स. इट मीन मोस्ट ऑफ द टाइम इन पोइट्री, सम टाइम इन प्रोज और कॉमन लैंग्वेज, दीज नॉन लिविंग थिंग्स आर एट्रीब्यूटेड विद सम ह्यूमन क्वालिटीज. तो इस टर्म को हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन. नॉन लिविंग थिंग को हम ह्यूमन क्वालिटीज की फॉर्म में इंडिकेट करते हैं. Those things that are beautiful, graceful and soft in nature, they are considered as feminine. Otherwise, brave, violent and strong things are considered masculine. So, masculine gender or masculine pronoun or feminine pronoun can be used for these non-living things. Then there is the noun number. Number mean the noun in number. Form it we are mention a singular noun, and it is must to indicate it in plural form if there are different words for singular and plural form. Singular mean one thing, one noun, and plural mean multiple items, more than one thing. Agar ek hai to usko singular kahenge, ek se zyada hai to plural कहेंगे. और ये जरूरी है कि noun को हम जिस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं उसका वही form लिखी जाए. कि नाउन्स के सिंगुलर फॉर्म जैसे कि ट्री, बॉय, गर्ल, बॉक्स, डिश, क्लास, ब्रांच, मैंगो. दीज आर द नाउन्स डैट इंडिकेट डैट द थिंग इज इन सिंगुलर. अब ट्री से हमें यह पता चलता है कि ये एक ट्री है, ये एक से ज्यादा नहीं हो सकते. अगर एक का जिक्र करेंगे तो ट्री लिखेंगे, और अगर प्लूरल का यानी कि मोर देन वन, एक से ज्यादा की बात करते हैं तो ट्रीज ही लिखा जाएगा. अपनी प्लूरल फॉर्म लिखी जाएगी, ये जरूरी है. और उसी के अकॉर्डिंग हम उसका हेल्पिंग वर्ब या प्रोनाउन यूज करते हैं. बॉय, बॉयज, एक का है तो बॉय लिखा जाएगा, और अगर हम एक से ज्यादा बॉयज की बात करते हैं तो बॉयज कहेंगे. गर्ल, गर्ल्स, बॉक्स, बॉक्सेस, डिश, डिशेस, क्लास, क्लासेस, ब्रांच, ब्रांचेस, मैंगो, मैंगोज. यहाँ भी आप ये देखें कि कुछ प्लूरल फॉर्म अपनी ओरिजिनल फॉर्म रखते हैं सिंगुलर से कुछ मुख्तलिफ, बट मोस्ट ऑफ द टाइम प्लूरल फॉर्म इज फॉर्म फ्रॉम सिंगुलर, के सिंगुलर से ही प्लूरल को फॉर्म किया जाता है एस या ई एस का ऐड करते हुए. जैसे कि ट्री, ट्रीज, तो यहाँ पे सिर्फ एस की एडिशन की गई है. बॉय, बॉयज, यहाँ भी एस का इजाफा किया गया है. गर्ल्स में भी एस का इजाफा किया गया है. जब बॉक्स, डिश, क्लास, ब्रांच एंड मैंगो, इन अल्फाज में लेटर ई एस ऐड किया गया है. तो ये ई एस का लेटर क्यों ऐड किया गया है ये भी देखते हैं. आप अपने सामने कुछ लेटर्स देख रहे हैं जैसे कि डबल एस, एस एच, सी एच, एक्स, ओ. दोज वर्ड्स, दोज नाउन्स जिनकी सिंगुलर फॉर्म इन लेटर्स पे एंड होती हैं, क्या उनमें ऐड किया जाता है ई एस. जैसे कि आप देख रहे हैं क्लास, द एंडिंग लेटर्स आर डबल एस, ब्रश. एंडिंग लेटर्स एस एच, ब्रांच. एंडिंग लेटर सी एच, बॉक्स. एंडिंग लेटर एक्स, मैंगो में ओ. डिश एस एच, मैच सी एच एंड हीरो ओ. ये डबल एस, एस एच, सी एच, एक्स एंड ओ, इन लेटर्स के साथ एंड होने वाले नाउन, इनका जो प्लूरल फॉर्म दी जाएगी तो प्लूरल फॉर्म में ई एस को ऐड किया जाएगा. ई एस, देर आर सम एक्सेप्शंस. तो फिर आप देखें यहाँ कुछ एक्सेप्शंस हैं जैसे कि सोलो, फोटो, लोगो, किलो, पियानो, रेशो. ये कुछ नाउन ऐसे हैं ओ पे एंड होने वाले. अगरचे इनका एंडिंग लेटर ओ है बट इनमें ई एस ऐड नहीं किया जाता, ये सिर्फ एस के इजाफे के साथ इनकी प्लूरल फॉर्म बनाई. तो देखते हैं, लेट्स सी सम मोर एग्जांपल्स ऑफ सिंगुलर प्लूरल. देर आर सम नाउन डेट मेक देयर प्लूरल फॉर्म बाई चेंजिंग देयर वॉवल लेटर्स. द वॉवल लेटर इन साइड दिस नाउन इज चेंज इन द प्लूरल फॉर्म, लाइक मैन एंड मैन, वोमेन, वीमेन,
foot, feet, tooth, teeth, goose, geese, mouse, mice, ox, oxen, and child, children. You can see that the vowel letter inside the singular form is changed in plural form. जैसे कि man में vowel letter a को change किया गया है vowel e से. Woman में भी ऐसे ही, woman and women, this word is pronounced women. Foot, tooth and goose में double o is changed in plural form in double e. के plural form में ये double o change किया गया है double e से. And mouse में o u, the vowel letters o u are changed with letter i. Ox and child में इजाफा किया गया है en के साथ, oxen and children. तो इन दिस वे सम नाउन की कुछ और डिटेल. Replaces y with ies. It mean के वो noun जिनका ending letter y, letter y से end होने वाले word, let move a y and add ies. के y को remove करते हुए हम ies add करते हैं. जैसे कि आप देख रहे हैं baby babies, lady ladies, story stories. या when there are an exceptions, boy toy day. आप देख रहे हैं boy toy day. These words can be called some exceptions. इनमें y को remove नहीं किया जाता कि boy सिंगुलर बॉय एंड प्लूरल बॉयज. रूल के अकॉर्डिंग व्हेन वाई इज फॉलोड बाय अ वोवल. आप देख रहे हैं कि वाई के पीछे ओ यानी कि वोवल लेटर. इस तरह डे में भी y is followed by the vowel letter a. y vowel letter के बाद होगा तो इस y को रिमूव नहीं किया जाएगा बल्कि s के इजाफे के साथ ही उसकी प्लूरल फॉर्म बनाई जाएगी. The nouns that end on the letter f, they are replaced with ves. के f को रिमूव करते हुए ves की एडिशन के साथ उनको प्लूरल फॉर्म में लिखा जाता है. जैसा कि लाइफ, वाइफ, थीफ, हाफ, वुल्फ एंड शेल्फ. इन्हें प्लूरल फॉर्म में यूज किया जाएगा तो f को रिप्लेस किया जाएगा ves से. अगेन देयर इज सम एक्सेप्शंस. कुछ एक्सेप्शंस हैं, इन्हें देखिए. चीफ, प्रूफ, गल्फ, क्लिफ. But in their plural form, F is not replaced with VES. इनकी plural form में F को replace नहीं किया जाता बल्कि सिर्फ S के इजाफे से इनकी plural form इस्तेमाल की जाती है. These words can be called exceptions. Okay. The last thing about singular and plural nouns, there are some nouns that are used at singular and plural both. के कुछ ऐसे nouns हैं जो के singular और plural same use किए जाते हैं. जैसा कि fish, deer, sheep, dozen, score, pair, hundred, thousand, series, species. फिश का प्लूरल फिशेज भी यूज किया जाता है उस सूरत में कि अगर फिशेज डिफरेंट काइंड्स की हों. इफ देयर आर सम फिशेज एंड दे आर ऑफ डिफरेंट काइंड्स तो फिर फिशेज लिखी जाएगी, वरना फिश प्लूरल फॉर्म में भी फिश यूज किया जाएगा. डियर, डियर एक है तो भी डियर. हिरन और अगर ज्यादा है तो भी डियर लिखेंगे, डियर्स नहीं कहेंगे. इसी तरह शीप, शीप रहेगी. जितनी भी हो एक से ज्यादा प्लूरल फॉर्म में भी शीप लिखा जाएगा. डजन जो कि नंबर 12 को शो करता है, वन डजन और टू डजन. टू डजन को भी हम टू डजन नहीं कहेंगे बल्कि टू डजन कहेंगे. इसी तरह स्कोर, स्कोर मीन नंबर 20. वन स्कोर और टू स्कोर. टू स्कोर्स, टेन स्कोर, नॉट टेन स्कोर्स. इसको हम प्लूरल फॉर्म में नहीं चेंज करेंगे, ये फॉर्म स्कोर ही रहेगा वो जितने भी स्कोर्स हों. पेयर जो कि नंबर 2 को कहा जाता है, वन पेयर, टू पेयर, थ्री पेयर. पेयर भी पेयर रहेगा, इसको पेयर्स नहीं लिखा जाता. हंड्रेड, थाउजेंड, वन हंड्रेड, टू हंड्रेड को भी प्लूरल फॉर्म में चेंज नहीं किया जाता. सीरीज एंड स्पीशीज, दीज आर दोज नाउन्स डेट आर सेम फॉर सिंगुलर एंड प्लूरल बोथ. ये वो नाउन है जो कि सिंगुलर और प्लूरल दोनों फॉर्म में सेम रहते हैं, इनमें चेंज नहीं आता. तो नेक्स्ट देखिए, देर आर सम नाउन्स डेट आर ऑलवेज सिंगुलर. एंड इंटरेस्टिंग थिंग टू नोट डाउन दिस, दैट दे मे सीम प्लूरल. के वो अपेरेंटली हम उन्हें प्लूरल समझ सकते हैं बट इनफैक्ट दे आर सिंगुलर. जैसा कि सीजर्स, स्पेक्टिकल्स, ट्राउजर्स, शॉर्ट्स, जीन्स, मैथमेटिक्स, मीजल्स, बिलर्ड्स, न्यूज. ये कुछ गेम्स के नाम हैं, कुछ ये सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि मैथमेटिक्स, फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स. इन्हें ऑलवेज ये प्लूरल फॉर्म में ही लिखा जाता है बट इनफैक्ट दे आर सिंगुलर. द लास्ट वन, देर आर सम नाउन्स डेट आर ऑलवेज प्लूरल. अपेरेंटली दे मे सीम सिंगुलर बट दे आर ऑलवेज यूज एज प्लूरल नाउन. पीपल ऑलवेज यूज एज अ प्लूरल नाउन. कैटल आर यूज एज अ प्लूरल नाउन. पोल्ट्री एंड जेंट्री, दे मे सीम अपेरेंटली डेट दीज आर सिंगुलर बट दे आर यूज ऑलवेज प्लूरल. तो दी I hope this lesson will be helpful in your learning and understanding. See you in the next video.